क्या आप सर्दी खांसी से परेशान हैं तो ये टिप्स आपके लिए है। काढ़ा बनाने के लिए मैंने 2 कप बॉईल करने के लिए रख दिया है। उसमें डालूंगी दालचीनी, लौंग, क्रश्ड ब्लैक पेपर या काली मिर्च, क्रश्ड अदरक, क्रश्ड कच्चा हल्दी, तुलसी पत्ता, इलायची, तेज पत्ता। जब 2 कप पानी आधा हो जाए तो स्ट्रेन कर लीजिए, थोड़ा लेमन जूस मिक्स कर लीजिए। अगर आप ऐसे नहीं पी सकते तो थोड़ा सा हनी भी मिक्स कर सकते हैं। काढ़े को 3 से 4 बार दिन में पीजिए। हल्का गर्म पानी में आप थोड़ा नमक और थोड़ा हल्दी मिक्स करके एवरी 2 आवर्स गार्गल कीजिए। आप स्टीमर से स्टीम ले सकते हैं 2 ड्रॉप यूकेलिप्टस ऑयल मिक्स करके। सरसों का तेल गरम कर लीजिए, उसमें 1 या 2 टुकड़ा लहसुन का डाल दीजिए। जब ये ल्यूकवार्म हो जाए, चेस्ट, पीठ, हाथ और पैर के नीचे मालिश कीजिए। सर्दी खांसी में हमेशा ल्यूकवार्म वाटर ही पीजिएगा। ल्यूकवार्म वाटर में लेमन जूस मिक्स करके भी पी सकते हैं। सुबह की धूप में जरूर बैठिए।